हेलो एवरीबडी, वेलकम टू यूनिट 3 जिसका टाइटल है द लिटिल बर्ड। छोटी सी पोयम है। वंस आई सॉ अ लिटिल बर्ड कमिंग हॉप हॉप हॉप, so I cried out, little bird, will you stop, stop, stop? I was going to the window to say, how are you? But he shook his little tail and flew away. ध्यान से सुनना क्या बोला। एक बार मेरे को छोटा सा बर्ड दिखा। वंस आई सॉ लिटिल बर्ड मतलब एक बार मेरे को छोटा सा पक्षी दिखा। आ गया था, मैंने बोला लिटिल बर्ड रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ। मैं जा ही रहा था खिड़की के पास पूछने के लिए कि तुम कैसे हो, पर वो भाग गया। उसने उसकी पुच्ची हिलाई एंड ही फ्लू अवे। अवे ही फ्लू मतलब दूर चला गया। क्या बताऊं मैं। देखो देखो देखो, उसको ये पक्षी आ रहा था इसके पास, इसने पूछा, उसके पहले ही वो भाग गया। पक्षी भाग गया। बहुत बड़ी खबर, वो पक्षी भाग गया। रेन ड्रॉप की यूनिट 3 देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।